हिया हर से मुनि बचन सुनि, देखी प्रीति विश्वास। चले भवानी नाई सिर, गए हिमाचल पास। सबो प्रसंगो गिरिपति सुनावा, मदन दहन सुनि अति दुख पावा। बहुरी कहे वो रति कर बरदाना, सुनि हिमवंत बहुत सुख माना। पार्वती जी के वचन सुनकर और उनका प्रेम और विश्वास देकर सप्तऋषियों के हृदय में बड़ी प्रसन्नता हुई और भवानी को सिर नवा करके हिमाचल के पास चल दिए। उन्होंने पर्वतराज हिमाचल को सब हाल सुनाया। कामदेव का भस्म होना सुनकर हिमाचल बहुत दुखी हुई। फिर मुनियों ने रति को दिए गए वरदान की बात कही। उससे सुनकर हिमवान ने बहुत सुख माना। हृदय विचारी शंभु प्रभुताई, सादर मुनिवर लिए बुलाई। सुदिनो सुनख तो सुघरी सोचाई, बेगी वेद विधि लगन धराई। शिव जी के प्रभाव को मन में विचार कर हिमाचल ने श्रेष्ठ मुनियों को आदर पूर्वक बुला लिया और उनसे शुभ दिन, शुभ नक्षत्र, शुभ घड़ी शोधवा कर वेद की विधि के अनुसार शीघ्र ही लग्न निश्चय कराकर लिखवा लिया। पत्री सप्तारे सेना सोई दीनी, गही पद विनया हिमाचल कीनी। जाय विधि तिन दीन सुपाती, बाचत प्रीति न हृदय समाती। फिर हिमाचल ने वह लग्न पत्रिका सप्तऋषियों को दे दी और चरण पकड़कर उनकी विनती की। उन्होंने जाकर वह लग्न पत्रिका ब्रह्मा जी को दे दी। उसको पढ़ते समय सबके हृदय में प्रेम समाता न था। लगन बाचे अजय सबाही सुनाई, हर से मुनि सब सुर समुदाई। सुमन वृष्टि नभ बाजन बाजे, मंगल कलश दसों दिश साजे। ब्रह्मा जी ने लग्न पढ़कर सबको सुनाया। उससे सुनकर सब मुनि और देवताओं का सारा समाज हर्षित हो गया। आकाश से फूलों की वर्षा होने लगी, बाजे बजने लगे और दसों दिशाओं में मंगल कलश सजा दिए गए। लगे संवारन सकल सुर, वाहन विविध विमान। होय सगुन मंगल सुभद, करई अपक्षरगान। सब देवता अपने अपने भांति भांति के वाहन विमान सजाने लगे। कल्याणप्रद मंगल शकुन होने लगे और अप्सराएं गाने लगी। शिव ही शंभुगन करहि सिंगारा, जटा मुकुट अहि मोरु संवारा। कुंडल कंकन पहिरे ब्याला, तन विभूति पट के हरि छाला। शिव जी के गण शिव जी का श्रृंगार करने लगे। जटाओं का मुकुट बनाकर उस पर सांपों का मोर सजाया गया। शिव जी ने सांपों के ही कुंडल और कंकण पहने, शरीर पर विभूति रमाई और वस्त्र की जगह बागंबर लपेट लिया। शशि ललाट सुंदर सिर गंगा, नयन तीनी उपबीत भुजंगा। गरल कंठ उर नर सिर माला, अशिव बेश शिव धाम कृपाला। शिव जी के सुंदर मस्तक पर चंद्रमा, सिर पर गंगा जी, 3 नेत्र, सांपों का जनेऊ, गले में विष और छाती पर नरमुंडों की माला थी। इस प्रकार उनका वेश अशुभ होने पर भी वे कल्याण के धाम और कृपालु हैं। त्रिशूल डमरू बिराजा, चले बसह चढ़ी बाजही बाजा।
देखी सिबाही सुर त्रय मुसुकाही, बर लायक दुल्हिनी जगनाही। एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे में डमरू सुशोभित है। शिवजी बैल पर चढ़कर चले, बाजे बज रहे हैं। शिवजी को देखकर देवांगनाएं मुस्कुरा रही हैं और कहती हैं कि इस वर के योग्य दुल्हन संसार में नहीं मिलेगी। विष्णु विरंची आदि सुर ब्राता, चढ़ी चढ़ी वाहन चले बराता। सुर समाज सब भांति अनुपा, नहीं बरात दुल्ह अनुरूपा। विष्णु और ब्रह्मा जी आदि देवताओं के समूह अपने अपनी सवारियों पर चढ़कर बारात में चले। देवताओं का समाज सब प्रकार से अनुपम परम सुंदर था, पर दुल्हे के योग्य बारात न थी। विष्णु का हास बिहसी, तब बोले सकल दिशराज। बिलग बिलग हो चलहो सब, निज निज सहित समाज। तब भगवान विष्णु ने सब दिक्पालों को बुलाकर हंसकर ऐसा कहा कि सब लोग अपने अपने दल समेत अलग अलग होकर चलो। बर अनुहारी बरात न भाई, हंसी करे हऊ पर पुर जाई। विष्णु वचन सुन सुर मुस्कानी, निज निज सेन सहित बिलगानी। हम लोगों की अब बारात बर के योग्य नहीं है। पराए घर में जाकर कहीं हंसी का बात न बन जाए, हंसी न हो जाए। विष्णु भगवान की ये बात सुनकर देवता मुस्कुराए और वे अपनी अपनी सेनाएं सहित अलग अलग होकर चले। मन ही मन महेशु मुस्काही, हरि की बिंग्य बचन नहीं जाई। अति प्रिय बचन सुनत प्रिय केरे, भृंगी प्रेरी सकल गण टेरी। महादेव जी यह देखकर मन ही मन मुस्कुराते हैं कि विष्णु भगवान के व्यंग्य वचन दिल लगी नहीं छूटते। अपने प्यारे विष्णु भगवान के अति प्रिय वचनों को सुनकर शिव जी ने भृंगी को भेजकर अपने सब गणों को बुलवा लिया। शिव अनुशासन सुन सब आए, प्रभु पद जलजे शीस तिन नाई। नाना बाहन नाना बेशा, बेहसे शिव समाज ने देखा। शिव जी की आज्ञा सुनते ही सब चले आए और उन्होंने स्वामी भगवान शंकर के चरणों में सिर नवाया और तरह तरह की सवारियां और तरह तरह के वेश वाले अपने समाज को देख करके शिव जी हंसे। को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को बहु पद बाहू। विपुल नयन को नयन विहीना, रिष्ट पुष्ट को अति तन खीना। शिव जी के गणों में किसी का कोई तो बिना मुख का है और किसी के बहुत सारे मुख हैं। कोई बिना हाथ पैर का है तो किसी के कई हाथ पैर हैं। किसी की बहुत आँखें हैं और किसी की एक भी आँख नहीं है। कोई बहुत मोटा ताज़ा और कोई बहुत ही दुबला पतला है। तन खीन को अति पीन पावन, को अपावन गति धरे। भूषण कराल कपाल कर, सब सैद्य सोनित तन भरे। खर स्वान सुवर श्रीकाल मुख गण, बेश अगणित को गणे। बहु जिनस प्रेत पिशाच जोगी, जमात बरनत नहीं बने। कोई बहुत दुबला, कोई बहुत मोटा, कोई पवित्र कोई अपवित्र वेश धारण किए हुए है। भयंकर गहने पहने, हाथ में कपाल लिए हैं और सबके सब शरीर में ताज़ा खून लपेटे हुए हैं। गधे, कुत्ते, सुअर और सियार के से उनके मुख हैं। गणों के अगणित वेशों की कौन गिनती करे। अनेकों प्रकार के प्रेत, पिशाच और योगिनियों की जमातें हैं। उनका वर्णन करते नहीं बनता। नाचहीं गावहीं गीत, परम तरंगी भूत सब।
देखत अति विपरीत बोलही, बचन विचित्र विधि। भूत प्रेत नाचते और गाते हैं, वह सब बड़े मौजी हैं। देखने में बहुत ही बेढंगे जान पड़ते हैं और बड़े ही विचित्र ढंग से बोलते हैं। जस दूलहु तसी बनी बराता, कौतुक विविधे होई मग जाता। यहाँ हिमाचल रचे उबिताना, अति विचित्र नहीं जाई बखाना। जैसा दुल्हा है अब वैसी बरात बन गई है। रास्ते पे चलते हुए अनेकों भांति भांति के कौतुक तमाशे होते जाते हैं। इधर हिमाचल ने ऐसा विचित्र मंडप बनाया कि जिसका वर्णन नहीं हो सकता। शैल सकल जहाँ लगे जग माही, लघु विशाल नहीं बरन सिराही। वन सागर सब नदी तलावा, हिमगिरी सब कहूँ नेवत पटा। संसार में जितने छोटे बड़े पर्वत है जिनका वर्णन करके पार नहीं मिलता, तथा जितने वन समुद्र नदियाँ और तालाब है, हिमाचल ने सबको नेवता भेजा। काम रूप सुंदर तन धारी, सहित समाज सहित बर नारी। गए सकल तुहि नाचल गेहा, गावहीं मंगल सहित स्नेहा। वे सब अपने इच्छानुसार रूप धारण करने वाले सुंदर शरीर धारण कर सुंदरी स्त्रियों और समाजों के साथ हिमाचल के घर गए। सभी स्नेह सहित मंगल गीत गाते हैं। प्रथम ही गिरी बहुग्रह संवराये, जथा जोगु तह तह सब छाई। पुर शोभा अवलोकि सुहाई, लागई लघु बिरंची निपुनाई। हिमाचल ने पहले ही से बहुत से घर सजवा रखे थे। यथा योग्य उन स्थानों में सब लोग उतर गए। नगर की सुंदर शोभा देखकर ब्रह्मा जी की रचना चातुर्य तुच्छ लगती थी। लघु लाग विधि की निपुणता, अवलोके पुर शोभा सही। बन बाग कूप तड़ाग सरिता, सुबग सब सक को कही। मंगल विपुल तोरण पताका, केतु ग्रह ग्रह सोहई। बनिता पुरुष सुंदर चतुर, छवि देखी मुनि मन मोहई। नगर की शोभा देखकर ब्रह्मा की निपुणता सचमुच हल्की लगने लगती है। वन बाग कुएं तालाब नदियाँ सभी सुंदर हैं, उनका वर्णन कौन कर सकता है। घर घर बहुत से मंगल सूचक तोरण और ध्वजा पताकाएँ शोभित हो रही हैं। वहाँ के सुंदर और चतुर स्त्री पुरुषों की छवि देखकर मुनियों के भी मन मोहित हो जाते हैं। जगदम्बा जहाँ अवतरी, सोपुर बरनी की जाय। रिद्धि सिद्धि संपत्ति सुख, नित्य नूतन अधिकार। जिस नगर में स्वयं जगदम्बा ने अवतार लिया हो, क्या उसका वर्णन हो सकता है। वहाँ रिद्धि सिद्धि संपत्ति और सुख नित्य नए नए बढ़ते जाते हैं। जय श्री राम।